क्या आप जानते हैं कि विश्व का सबसे ऊंचा रेलवे ब्रिज कहाँ है? इसका जवाब है भारत। जम्मू कश्मीर में चेनाब नदी के ऊपर आर्च शेप में बना हुआ ये ब्रिज विश्व में सबसे ऊंचा रेलवे ब्रिज है। ये ब्रिज चेनाब नदी के तल से 359 मीटर की ऊंचाई पर बना हुआ है, जो कि आईफिल टावर से 35 मीटर ज्यादा है। इसकी कुल लंबाई 1315 मीटर है। आर्च शेप में बना हुआ ये ब्रिज स्टील और कंक्रीट से तैयार किया गया है। ये ब्रिज अगस्त 2022 में बनकर तैयार हुआ था और अभी इस पर ट्रायल्स किए जा रहे हैं और यह अनुमान किया जा रहा है कि यह ब्रिज रेलवे के लिए दिसंबर 2023 या जनवरी 2024 तक चालू हो जाएगा। तो ऐसी ही और रोचक जानकारियों के लिए वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।